ठीक है। सबसे पहले हम T1 को देखें, गर्दन नीचे रखो आराम से, सीधी सीधी गर्दन सीधी नीचे रखो, ठीक है। 0.3 आउट, 0.1, माइनर 0.1 एग्जैक्ट परफेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं है, परफेक्ट है। 0.1 परफेक्ट, तो इसका अलाइन परफेक्ट है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ी कहाँ तक आता है सर इसमें? ये हिस्सा दिख रहा है, ये हड्डी देख रहे हो ना, ये हड्डी, हाँ ये हड्डी और ये उभरा हुआ हिस्सा, हाँ, वहाँ से लेके पेन मार्कर, ये जो रिप खत्म होता है ना, मार्कर ये रिप खत्म होता है यहाँ पे। बस यही था। बैक नहीं है, वो इस हड्डी को फील करो, 1 2 3 हाँ। 4 5, बस उसके आगे ऐसा नहीं। अब इसके ठीक बाजू में देखोगे खड्डा रहेगा, खड्डा है, ये आपका सेक्रम हिस्सा है, ठीक है। सेक्रम को अगर आप देखोगे यहाँ पे, ठीक है, ये डिंपल की जगह इसको लंबर बोला था। ये लंबर एरिया है। कभी भी याद रखो, ये जो दिखता है ना, ये देखो, ये दिखता है ना, ये लाइन के इधर लेके क्रॉस में थोड़ा सा क्रॉस लेके, ये हिस्सा आपका L1 है, ये L1 हो गया। अब यहाँ से 4 फिंगर माप लो, बराबर। आपका लंबर आ जाएगा, ठीक है, सिंपल। मेरा दूसरा तरीका क्या है, ये खड्डा देखो यहाँ पे, ये ऐसा जॉइंट होता है ना आपका, ये जॉइंट को देखो, इसके